हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल पेट्स केयर एंड इन्फो। जानवर हो, इंसान हो या परिंदे हों, तीनों के लिए कैल्शियम बहुत ही ज़रूरी है। कैल्शियम हड्डियों को मजबूत करता है और ब्रीडिंग में भी कैल्शियम का बहुत बड़ा रोल होता है। कैल्शियम देने से इनके एग शेल्स मजबूत होते हैं और अगर ब्रीडिंग के दौरान बर्ड्स में कैल्शियम की कमी हो जाए तो ये अपनी हड्डियों के कैल्शियम को यूज़ करते हैं, जिससे ये बहुत वीक हो जाते हैं और ठीक से ब्रीड भी नहीं कर पाते। कैल्शियम की कमी से बर्ड्स के फैदर्स में शाइनिंग ख़त्म हो जाती है या उनके पर टूटने लगते हैं। बाज़ औक़ात हड्डियाँ कमज़ोर होने की वजह से बर्ड्स फ्लाइंग भी छोड़ देते हैं। अब मैं आपको कैल्शियम की वो सोर्सेज बताता हूँ जो आपके बर्ड्स के कैल्शियम की कमी को पूरा करेंगी और बआसानी घर में मैसर भी होती हैं, और अगर ख़रीदनी पड़े तो सस्ते दामों मिल भी जाएंगी। तो चलते हैं पहली सोर्स की जानिब, जो है अंडे के छिलके। जब भी आप अपने घर में अंडे पकाएं तो उनके छिलकों को फेंकने के बजाय किसी बर्तन में जमा करके थोड़ी देर धूप में रख दें। खुश्क होने के बाद आप इसे अच्छी तरह से पीस के इनका पाउडर बना लें, और जब भी अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड दें तो उसके ऊपर थोड़ी मिकदार में आप छिलके का पाउडर डाल सकते हैं। दूसरी सोर्स है उबले हुए चावल। उबले हुए चावलों में फ़ाइबर और कैल्शियम की बहुत ज़्यादा मिकदार पाई जाती है, जो आपके बर्ड्स के लिए बहुत मुफीद है। हमें चाहिए कि वीक में एक दफ़ा लाजमी अपने बर्ड्स को उबले हुए चावल यूज़ करवाएं, और अगर उनके बच्चे निकले हुए हैं तो वीक में 2 दफ़ा दें। इससे इनके बच्चों की ग्रोथ भी अच्छी रहती है और फैदर्स में शाइनिंग भी आएगी। और हमारी तीसरी सोर्स है कैल्शियम पी सिरप। अगर आप कैल्शियम पी सिरप यूज़ करवाएंगे तो कैल्शियम के साथ साथ इसमें विटामिन डी भी पाया जाता है, और जिन परिंदों को धूप नहीं लगती और विटामिन डी की डेफिशिएंसी हो जाती है तो उस कमी को भी पूरा करता है और इनके बाकी मामलात को भी बहुत अच्छी तरह से रखता है। अब बात करते हैं एग फूड की। अगर सर्दियाँ हैं तो एग फूड मंथ में 4 दफ़ा, यानी कि वीक में 1 दफ़ा, वरना गर्मियों में मंथ में 1 बार ज़रूर यूज़ करवाएं। एग फूड बनाना बहुत ही आसान है। आप एक अंडा लेके उसे अच्छी तरह बॉईल कर लें, उसके बाद उसे छिलके समेत मैश कर लें। फिर 2 ब्रेड लेके उन्हें भी अच्छी तरह से मैश करें। फिर अंडे और ब्रेड दोनों को मिक्स करके अपने बर्ड्स को यूज़ करवाएं। 5वां है भालू मिट्टी। फ्रेंड्स, ये सुनने में हो सकता है आपको अजीब लगे, लेकिन कैल्शियम और मिनरल्स की बेहतरीन सोर्स है, इसलिए आप अपने बर्ड्स के केज में एक प्याले में भालू मिट्टी ज़रूर रखें। छठा है कटल फिश बोन, जो कि मछली की खुश्क हड्डी है और कैल्शियम की बेहतरीन सोर्स है। ये बहुत ही लाइट वेट होती है। इसका एक बड़ा पीस आपको 30 से 40 रुपये का मिल जाएगा, और अगर किलो की बात करें तो ये 400 रुपये पर केजी है, जिसमें आपको काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आप इन सारी बातों पे अमल करेंगे तो आपके बर्ड्स जो हैं वो कभी कैल्शियम की डेफिशिएंसी में नहीं आएंगे और ब्रीड भी बहुत अच्छी करेंगे। और जिन लोगों की ये शिकायत होती है कि हमारे बर्ड्स ब्रीड नहीं कर रहे, तो अगर वो मेल फीमेल कंफर्म है तो ज़रूर इन सारी बातों पे अमल करने के बाद वो बहुत ही अच्छी ब्रीड करेंगे। दोस्तों, आप लोगों का बहुत शुक्रिया। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।